हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी लोग? अभी इवनिंग का टाइम है और 5:15 हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। और मैं एक चैलेंज वाली वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि मैं बहुत पहले भी इसका पार्ट 1 बना चुकी हूँ और दोबारा बनाने का मेरा मन नहीं कर रहा था, क्योंकि मुझे ये चैलेंज वाली वीडियो जो होती है ना, मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है। पता नहीं क्यों लोग चैलेंज वाली वीडियो पसंद करते हैं, क्या मिलता है इन वीडियो को देख के। मुझे अच्छी नहीं लगती है, लेकिन मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि आप लोग जो हैं, जब हम ब्लॉग बनाते हैं तो उन्हें नहीं देखते हैं, सिर्फ चैलेंज वाली वीडियो देखते हैं। तो प्लीज़ ऐसा ना करें। जो लोग चैलेंज वाली वीडियो के लिए रिक्वेस्ट करते हैं, बहुत सारे रिक्वेस्ट आते हैं और मुझे भी काफ़ी रिक्वेस्ट आई, तो मैं नहीं बना पाई। और टाइम मिलेगा तो बनाऊँगी। मैं कुछ कुछ वीडियो बना सकते हैं जो पॉसिबल हो, लेकिन आप लोग जो है ना ब्लॉग नहीं देखते हो, बिल्कुल भी नहीं। तो इसलिए मैंने आज कोई ब्लॉग नहीं बनाया। मैंने कहा कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि व्यूज़ बिल्कुल नहीं आती, और जो भी चैलेंज वाली वीडियो है उनमें थोड़ा ब्लॉग से ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। तो मैंने सोचा इसका पार्ट 2 बना लेती हूँ मैं। वैसे सच कहूँ, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं लगती हैं चैलेंज वाली। देखती हूँ मैं, अपने फ्रेंड लोगों की भी देखती हूँ चैलेंज वाली वीडियो। जो मेरे वाईटी के फ्रेंड हैं, बहुत सारे लोग चैलेंज वाली वीडियो बनाते हैं, लेकिन मैं ऑन करके रख देती हूँ, अपना काम करती रहती हूँ और बाद में मैं कमेंट कर देती हूँ, क्योंकि कोई भी चैलेंज वाली वीडियो मुझे अच्छी नहीं लगती है। तो आज कर रही मैं सीरीजिंग का चैलेंज ग्रास से, जो कि मैंने बहुत पहले भी इसकी एक वीडियो बनाई थी और वो भी शुरू में काफ़ी अच्छी चली, लेकिन बाद में वो रुक गई थी वहीं पे। वो मैंने मिर्ची से की थी और इस बार कर रही हूँ मैं ग्रास से। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कैसी लगी। और जो लोग चैलेंज पे नहीं आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये देखिए कैसी ग्रास है, बारिश नहीं हो रही है ना। ग्रीन के बदले जो है ना वाइट, ये देख लीजिए। बारिश ना होने का कारण। सॉरी, मजाक कर रही थी मैं। एक गुलदस्ते से है, बच्चे खेल रहे थे तो वो टूट गया होगा फ्लावर पॉट से। तो ये असली नहीं है, ये नकली है। तो मैं इससे सोच रही थी स्नीजिंग करने के लिए। हाँ, यहीं पे पड़ा मिला मुझे, तो पीहू ने तोड़ा होगा शायद। तो इसको रख देती हूँ साइड में। और वैसे मुझे नहीं आएंगी छींकें, और बैकग्राउंड आवाज़ जो आ रही है उसे आप इग्नोर कर दीजिएगा। इवनिंग का टाइम है, बच्चे खेल रहे हैं बहुत सारे बाहर रोड पे, तो ऐसी आती रहती है आवाज़ें, उन्हें कर दीजिए इग्नोर। और खुजली सी हो रही नाक में से। फैन बहुत स्लो चल रहा है और इसलिए इतनी गर्मी हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है।